अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आप लोगों से मुश्किलात और पेशानियों को दूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो यहाँ पे मैं बनाने लगी थी कहवा। मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब था, नज़ला ज़ुकाम, गला ख़राब हो तो आप लोग भी इस तरह का बना के पी सकते हैं, बहुत ही जल्दी वर्क करता है। तो यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया था 1 से 1.5 कप, और इसमें मैंने सौंफ डाल दिए 2 चम्मच, और मैंने इलायची डाल दी है 2, और थोड़ी सी मैंने पत्ती डाली है। तो अब मैं इसको पका लेती हूँ, फिर इसमें मैं थोड़ा सा दूध डाल दूँगी। इसमें मैंने आधा कप दूध डाल दिया है। तो आप लोग इसके कलर पे ना जाए, हम लोग पत्ती कम पीते हैं, तो आप लोग ज़्यादा पीते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो अगर आप लोग सुबह शाम पिएँ तो सुबह तक आप लोगों का गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आप लोगों ने ये ट्राई ज़रूर करना है। यहाँ पे मैंने इसमें ना 1 चम्मच हनी डाल दिया है। चीनी मैंने ऐड नहीं की थी, तो हनी मैंने डाल दिया है। तो अब ये मैं अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ, पी लेती हूँ। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट व्लॉग में। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।